अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं नूरुल हयात और आप देख रहे हैं नूर इलेक्ट्रिक वर्कशॉप। तो दोस्तों, आज का हमारा प्रोजेक्ट है एक एसएमडी एलईडी लाइट को रिपेयर करना। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। आप देख रहे होंगे ये हमारे पास 6 वाट की एसएमडी लाइट है जो जल गई है। तो हम इसको रिपेयर करेंगे। सबसे पहले इसका ढक्कन खोल लेंगे। तो दोस्तों, अब इस पीसीबी प्लेट को रिमूव कर देते हैं। जी, तो हमने पीसीबी प्लेट रिमूव कर दिया है। अब जो नया वाला है वो लगा लेते हैं। ये हमारे पास 30 वाट का है। तो अब इस पर थोड़ा सा कंपाउंड लगा लेते हैं ताकि ये हीट भी ना हो और मजबूत भी रहे। तो दोस्तों, अब इसे फिट कर देते हैं और देखते हैं कि ये काम करता है या नहीं। दोस्तों, अगर आपने मुझसे किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं अगर वीडियो के मुतालिक, या अगर आप कोई ऐसा प्रोजेक्ट जो आप पूछना चाहते हैं कि मैं इस पर वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों अब इसे 220 वोल्ट एसी के साथ कनेक्ट कर देते हैं और देखते हैं कि कैसा काम करता है।